हाँ तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका होस्ट रहम आसिफ। आज मैंने कहा यार तुम सबको ना एक काम करते हैं, अपने फार्म लेके चलते हैं, क्योंकि काफ़ी अर्सा हो गया था, मैं खुद नहीं गया था। और आज मैंने सोचा कि हम ना तुम लोगों को भी फार्म लेके चलते हैं। हाँ तो भाई लोगों, तुम लोग देख सकते हो मेरी बाइक आ गई है यहाँ, ठीक है। वरना तो मैं गाड़ी पे जाता हूँ, मैंने सोचा आज बाइक पे चल पड़ते हैं। बहुत नहीं, बोल दो तेज ना हो भाई। रहा है बहुत। बोल दी आलो यार, तबल तो तल तबल दी है तेरे में। ऐस की धूम यार, ये तो स्टार्ट ही नहीं हो रही यार, कैसे होगी ये। हो गई मोबाइल। क्लाइमैक्स अभी बाकी। बापे के साथ प्रैंक कर। बाबा जी अस्सलाम वालेकुम। कैसा लगा? आया मजा? ऐसी प्रैंक में और मिलेंगे, फिर करना करो। हाँ गया खत्म। ये तुम देख सकते हो नीचे हमारा सारा फार्म है। अभी हम यहीं से दूध लेने जा रहे हैं, वरना अमूमन मैं गाड़ी पे आता हूँ यार। ये बच्चों को देखो, ये ओए हट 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 हट। ये देखो ये सारा फार्म है हमारा, सही है। आगे बना रहे यार, तुम तो तलो, तुम नहीं होते तुम। बतवात यार क्या है, इसे साथ ले आता हूँ मैं, और ये पागलों की तरह ना बस तू तय करता रहता है। बढ़ गया। हटो बेटे, हटो। क्या कर, हटो या भाई यहाँ पे बहुत मजा आता है यार भाई मैं रो जाऊंगा। मजा आता है बहुत। ये देखो तुम लोग देख सकते हो, काफी ढीले तलती है यहाँ। कभी कभी हमारी भी ढील तल जाती है। और ये हमारी गाय जो हम लेके आए थे साहिवाल से, समझ रहे हो? वही कहते हो, दूध पी लिया तुमने है। बड़ी रालेट पकड़ी है तुम्हारी बेटे, ना आता चिपक देगा वो तुझे, फिर रोएगा तू। आओ भाई, मुझे तो खुद इनसे डर लगता है यार बहुत। ये देखो लड़ने को तैयार हो ले, तो हटो भैया, तो हटो। हाँ तो दोस्तों दूध ले लिया है। अभी तुम ये देख सकते हो तोते खड़े हुए हैं बड़े। यहाँ ये तोते नहीं, बड़े कमीने होते हैं। ये देखो ये कितने प्यारे पीते। ये देखो यार वीडियो तो बनाना बंद कर लो यार। इधर तुप तो लाओ यार, पागल है ये। मेरे साथ ही बस चिपक जाते हैं लोग ना, कि भाई चलो हमें भी लेके चलो। मैंने कहा पागल हो यार तुम लोग, हर जगह नहीं होती है के दाने की। हाँ तुम दा करो। ये फिर अभी यही खराब है, तेरी दाल तपताता हूँ तबल तल। अबे गुत्ते ते देख रहे हाल, ये तो ओए यार तुमने खाना खा लिया? ओए गुत्ते ते देख ले तो। ओए बंद करो, ओए रोमियो बंद तो लेते भाई चलो। वापसी का सफर है उस्तादो। अबे यार लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर दिया करो यार, तुम्हारी खातिर एक हाथ से बाइक चलानी पड़ी है मुझे। मैं तो कहीं शर्म किया करो। ये छोटे फिर यार तुम्हें भी ना हर जगह गाली तो तोत होता है। गाली तब तुम मालो थे ना, फिर तुम्हें पता चलेगा। गाली में आया करो। हेलो तुनू क्या हाल है? थी तो बाबा जी की देखे आप, बड़ी अच्छी सेल हो रही है। ये अम्मा जी दूध लेके जा रही है। इनके बच्चों तो चाहिए कि दूध लेके खुद आया करें। बताए अम्मा जी को तलवा देते हैं लोग। गलत है यार, गलत है ये। मैं इसे गलत समझता हूँ। फिर नाते दी पड़ी है। मैं नाते बताऊँ तुम्हें, नाते दी ओ ये थी हुआ है, दलवा दो तो पहले थे तू लव है भेद की तुम। अतन देखो यार तोन गुता हुआ हमारे कमरे में। दूध तो बताओ, दूध दिल ले जा। तोन है यार अब माली था यार, माली था। को तुम डायरेक्ट समझ गया। तातू दी आ रहे सामने, तातू दी आ रहे हैं, बड़े मजे थे भाई। स्लोली चलाते हुए ना। तो हम घर चलेंगे। घर में देखो तुम लोग, ये घर में हम आ गए हैं फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी हम तुम्हें कहीं और लेके चलते हैं, बड़ी जबरदस्ती जगह।